तुम्हारा नाम क्या है? असद। असद। ठीक है असद, मैं आपको एक कुछ पूछने वाला हूँ। इस मदरबोर्ड ही टॉपिक अभी चल रहा है तो मदरबोर्ड के बारे में पूछने वाले हैं। तो ये आप मदरबोर्ड रखिए। इसमें आप हमको बताइए है कि इसमें बीजीए केबल कहाँ पे लगता है? देखिए बीजीए केबल यहाँ लगता है। अच्छा ठीक है, यहाँ पे लगता है, लेकिन आप हमको डेमो करके दिखाइएगा। देखिए इसके लिए बीजीए वायर चाहिए। अच्छा तो वायर, हाँ बीजीए वायर आप इसको ऐसे करके फिट करना है। अच्छा, फिट करके यहाँ स्क्रू लगा देना है। अच्छा लगाइए तो। आपका बीजीए वायर लग बीजीए वायर लगी है ना? अच्छा इस तरीके से खोलना है तो खोलना है तो वापस यहाँ से नट ढीला कर दीजिए। अच्छा, और यहाँ से नट ढीला होने के बाद यहाँ से खींच दीजिए। ओह वाह, बहुत अच्छा, बहुत बढ़िया असद, समझे। हाँ थैंक यू सो मच।